क्या आप रात को जोर जोर से खर्राटे लेते हैं? क्या पूरी रात सोने के बाद भी आपको अगले दिन फ्रेशनेस की कमी फील होती है? अगर आप ऐसा फील करते हैं तो हो सकता है कि आपकी बॉडी में एक बीमारी डेवलप हो रही हो जिसे ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया कहते हैं। अगर आपको ये सिम्टम्स हैं तो आप अपने घर पर या अपने कंफर्टेबल इन्वायरमेंट में कहीं भी अपने आप को एक एआई टूल से स्क्रीन कर सकते हैं जो आपको ये बताएगा कि कहीं आपकी बॉडी में ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया तो डेवलप नहीं हो रहा है। अगर आपकी पॉजिटिव रिपोर्ट आती है तो आप अपने आप को डॉक्टर के साथ में कंसल्ट करके डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट के लिए चूज कर सकते हैं।